तुझे एक राजा की तरह जीना है। पढ़ाई की दिमाग से दुश्मनी है, मैं पास होऊंगा या नहीं वो भी नहीं जानता। राजा बनने के लिए पढ़ाई की जरूरत नहीं होती, अकल होनी चाहिए और जिगर में दम होना चाहिए। शेर के पास कोई डिग्री है, फिर भी वो शान से जीता है। तुझे भी शान से जीना है। समझ में आई बात?